विज्ञान की सौ प्रथम विकल्प जय किसान यह एक नारा है सिलसिला शब्द का अर्थ क्या है क्रम विज्ञान ने किसका जादू दिखाया है विकास मानव शब्द का विरुद्धार्थी शब्द दानव चलना पीछे खाली जगह आपेली है सुविधाओं का शुरू सिलसिला नए नए उपकरण बनाए मोबाइल पर बातें कीजिए कंप्यूटर की, की क्रांति आ गई बच्चे नई सदी के बोले चलो पी सही वाक्य चुनकर विधान पूर्ण कीजिए जय जवान जय किसान का नारा लाल बहादुर शास्त्री ने दिया नए नए अनुसंधानों के कारण ही नए नए उपकरण बनते हैं विज्ञान के कारण हमें तरह तरह की सुविधाएं मिली है चलना पक्षा प्रश्न ना जवाब कवि किसकी जय जयकार करते हैं कवि किसान जवान और विज्ञान की जय जयकार करते हैं विज्ञान से कौन सी डगर आसान बना दी है विज्ञान से मानव को विजयश्री बनाने वाली डगर आसान बना दी है वैज्ञानिक उपकरणों का फायदा क्या है वैज्ञानिक उपकरणों से कार्य आसान हो जाता है एवं श्रम और शक्ति की बचत होती है यश पाने का मार्ग कौन सा है यश पाने का मार्ग समय के साथ चलना है हमें किसकी शुरुआत करनी है हमें मानवता के ज्ञान की शुरुआत करनी है समय और शक्ति की बचत कैसे होती है कंप्यूटर और वैज्ञानिक उपकरणों के प्रयोग से समय और शक्ति की बचत होती है किन उपकरणों के माध्यम से संदेशा व्यवहार हो सकता है टेलीफोन मोबाइल फैक्स जैसे उपकरणों से माध्यम से संदेशा व्यवहार हो सकता है हम धरती पर सुख सुविधाएं कैसे निर्माण करेंगे हम वैज्ञानिक उपकरणों का सही उपयोग कर सुख सुविधाएं का निर्माण करेंगे क्या करने से हम दुनिया में यश पा सकते हैं हम समय के साथ आगे बढ़े तो दुनिया में यश पा सकते हैं तुम्हें विज्ञान का कौन सा आविष्कार सबसे अच्छा लगता है और क्यों मुझे टेलीविजन का आविष्कार अच्छा लगा क्योंकि यह हर तरह से मनोरंजन करता है ना पची प्रश्नों ना जवाब कंप्यूटर और इंटरनेट से हमें क्या लाभ हुए है कंप्यूटर से बड़ी से बड़ी गणना भी पलक झपकते हो जाती है बटन दबाते ही बैंक में आपका पूरा खाता सामने आ जाता है घर बैठे रेलवे और हवाई सफ़र की टिकट बुक कर सकते हैं इंटरनेट जानकारी का भंडार है इसमें किसी भी क्षेत्र से संबंधित पूरी और प्रामाणिक जानकारी मिल सकती है क्या होता बताइए यदि मोबाइल की खोज नहीं होती तो यदि मोबाइल की खोज नहीं होती तो संदेश देने के लिए हमें लैंडिंग फ़ोन पर आधार रखना पड़ता और जहां और जब चाहते तब बात नहीं कर सकते यदि हम समय और शक्ति का सही उपयोग नहीं करते तो आज देश ने जो प्रगति की है वह नहीं होती यदि कंप्यूटर फैक्स और इंटरनेट आदि का आविष्कार नहीं हुआ तो हम जितनी तेज और सहज ढंग से प्रगति कर रहे हैं वह संभव न होती चलो हमें चित्रों आप चित्रों जो वाक्य लिखवा पहलू वाक्य लड़का पढ़ रहा है मोर नाच रहा है लड़की दौड़ रही है लड़का पानी पी रहा है लड़का स्नान कर रहा है लड़का कूड़ेदान में केले के छिलके डाल रहा है लड़का क्रिकेट खेल रहा है धोबी कपड़े धो रहा है लड़का दूसरे लड़के को कुर्सी पर बैठा कर ले जा रहा है लड़का सो रहा है फेरी वाला सब्जी बेचने जा रहा है लड़का पौधों को पानी दे रहा है पची तुम्हारे वाक्य प्रयोग करवाना है उपकरण आजकल सभी उपकरण महंगे हो गए हैं मोबाइल मेरे पापा ने नया मोबाइल लिया कंप्यूटर मैं कंप्यूटर में खेल रहा हूँ क्रांति बिजली से हमारे जीवन में क्रांति आ गई है खुशियाली नई गाड़ी आने पर घर में खुशियाली छा गई ચાલો પછી અંગ્રેજી નામો છે એ આપેલા છે એની સામે તમારે હિન્દી નામ લખવાના છે ટીવી તો દૂરદર્શન રેડિયો તો આકાશવાણી ટેપ રેકોર્ડર એટલે ધ્વનિ યંત્ર ટેલિફોન એટલે દૂરભાષ મોબાઈલ એટલે ભ્રમણભાષ કેલ્ક્યુલેટર એટલે ગણનયંત્ર કમ્પ્યુટર એટલે સંગણક ફેક્સ એટલે ચિત્ર સંદેશ અને ઇન્ટરનેટ એટલે જાલ ચાલો એના પછી પ્રવૃત્તિઓ આપેલી છે ચાર વૈજ્ઞાનિકોના નામ લખવાના છે અને તેને શું શોધેલું છે એ લખવાનું છે થોમસ અલ્વા એડિસન બિજલી એલેક્ઝાન્ડર ગ્રાહમ બેલ ટેલિફોન જી માર્કોની રેડિયો જ્હોન લોગી લોગીબેડે દૂરદર્શન जवान और किसान किन वैज्ञानिक उपकरणों का उपयोग करते हैं जवान का अर्थ है सैनिक ये राइफल बंदूक मशीनगन गोला बारूद आदि लड़ाई में काम आने वाली अस्त्र शस्त्रों का उपयोग करते हैं और किसान ट्रैक्टर के रूप में वैज्ञानिक उपकरण का उपयोग करता है, है तुम्हारा आ चैप्टर पूरु थैंक यू